बेबी को खाँसी भी नहीं है, बहुत ही अनयूजुअल कभी-कभार दिन में 1 बार खाँसी कर ली। फ्लू भी नहीं है, लेकिन फिर भी जब वो सोता है तो सीने में से एक खड़-खड़ आवाज़ आती है। तो ये क्यों आ रही है? मैंने किसी से पूछा था, उनकी बेबी के साथ भी ऐसे ही हुआ, तो उन्होंने बच्चे को एंटीबायोटिक दे दी कि शायद ये ठीक हो जाए, लेकिन तब भी ठीक नहीं हुआ। मेरे कुछ ऐसे पेशेंट्स भी हैं जो कि शायद ये समझते हैं कि ये कोई मसला हो गया है, तो एंटीबायोटिक देके देख लेते हैं, शायद ये ठीक हो जाएगा। अब यहाँ पे डिपेंड करता है बेबी की ऐज क्या है, मसला इसके अलावा क्या था? ये सब कुछ आज हम क्लियर करते हैं, कौन-सी खड़-खड़ आवाज़ नॉर्मल है, कौन-सी एबनॉर्मल है। मेरा नाम है डॉक्टर हिना बेग, मैं एक पाकिस्तानी मेडिकल डॉक्टर हूँ एंड न्यूबॉर्न केयर एक्सपर्ट हूँ। अगर आप न्यू मॉम हैं, आपको नहीं पता सर्दी से बेबी को कैसे बचाना है, क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं, तो बेबी के विंटर केयर के ऊपर खाली स्पेशली मैंने प्रॉपर प्लेलिस्ट बनाई है, लाज़मी जाके उसे चेक कीजिए। देखिए, सीने में से आवाज़ आना, चाहे आप उसके ऊपर हाथ रखें तो आपको फ़ील हो, कमर के ऊपर आप हाथ रखें या कान रखें तो आपको फ़ील हो, ये एक नॉर्मल बात होती है। कब? जब आपके बेबी को बुखार नहीं है, थर्मामीटर से चेक किया हुआ, ठीक है? डिजिटल थर्मामीटर से डॉक्यूमेंटेड चेक किया हुआ। हाथ रख के नहीं चेक करना, बच्चे का सर गर्म ही होता है, सही? बच्चे को खाँसी बहुत ज़्यादा और हो ही रही है मुसलसल, कंटिन्यूअस, ये नहीं है। नाक बंद नहीं है, फीडिंग प्रॉपर ले रहा है, एक्टिव है, सही? स्लीप के अंदर कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, तो इस तरीके की आवाज़ आना कंप्लीटली नॉर्मल है। कोई भी चीज़ डायरेक्टली अंदर जाके नहीं उसको खड़-खड़ कर देगी। पहले ऊपर का इन्फेक्शन होगा, फिर नीचे का इन्फेक्शन होगा ना। अपर रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन होगा तो लोअर रिस्पिरेटरी जाके इन्फेक्शन होगा। जब आपको ऊपर से कोई सिम्पटम नज़र ही नहीं आ रहे, तो किस तरीके से आप बच्चे को एंटीबायोटिक या कोई भी और चीज़ दे सकते हैं कि शायद ये एब्नॉर्मल हो रहा है। एक और बात, आपका बेबी 6 मंथ से जब छोटा होता है ना, तो इस तरीके की आवाज़ें आना बच्चों के लिए नॉर्मल होती हैं, यूजुअली सोते हुए आती हैं। और मदर्स मुझे बहुत सारी वीडियोज़ सेंड करती हैं कि ये नॉर्मल आवाज़ है। एक और बात, लेरिंगोमलेशिया एक ऐसी कंडीशन है मेडिकल में कि हमारी जो साँस का निज़ाम है ना, जो हमारा साँस हम ले रहे हैं, वहीं पे ही हमारा साउंड सिस्टम भी है। बोल जो हम रहे हैं ना, तो हमारी आवाज़ भी उसी साँस के निज़ाम के एक एरिया से आती है, जिसको हम आवाज़ वाला डब्बा या साउंड बॉक्स कहते हैं। वो साउंड बॉक्स अगर प्रॉपर मैच्योर नहीं हुआ हुआ, यूजुअली बच्चों में ऐसा होता है कि प्रॉपर सही नहीं अभी हुआ, वो अभी कच्चा है, बनेगा टाइम होते-होते वो मैच्योर हो जाएगा। तो उस केस में भी खर-खर आवाज़ आती है और ये सेल्फ लिमिटिंग कंडीशन है, खुद ही टाइमली ठीक हो जाती है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं, इनका आपको पता होना चाहिए। अब आपने कब फ़िक्र करनी है? देखिए, आपके बच्चे को फ्लू था, फिर खाँसी भी हो रही है, नेज़ल कंजेशन बहुत कॉमन है बच्चों में। अब आपने क्या करना है, क्या नहीं करना ट्रीटमेंट, उसके बारे में अभी आते हैं। लेकिन आप देख रहे हैं कि खाँसी बहुत ज़्यादा है, दूध पीने के बाद बहुत ज़्यादा खाँस रहा है, रेशा निकाल रहा है, आपको पता लग रहा है कि बच्चे को बुखार भी हुआ हुआ है। ये तमाम चीज़ें फीडिंग भी उसने कम कर दी है, स्लीप साइकिल डिस्टर्ब हो गया है, यकीनन फिर आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए, ये कोई मसले वाली बात है। आपने बेबी को सीना खराब होने तक पहुँचाना ही नहीं है। अपर रिस्पिरेटरी पे ही मामला रहे तो बिल्कुल ठीक है, वरना ये चीज़ निमोनिया बन जाती है, ब्रोंकियोलाइटिस बन जाता है। ये खतरनाक कंडीशन हो जाती है, फिर बच्चों को एंटीबायोटिक्स या आप एंटीवायरल्स इस तरीके की चीज़ों पे लेके चलना पड़ेगा, एंटी एलर्जीज़ देनी पड़ेंगी, नेबुलाइज़ करना पड़ेगा, उससे आपने प्रिवेंट करना है। अभी आजकल तो रिसेंटली मेरे पास जो इस वक़्त इश्यूज़ आ रहे हैं वो ये कि देखिए पूरे-पूरे घर में सब भी बीमार हुए हैं। तो आपने बच्चे को बचाना है उससे। अगर किसी घर में बहुत सारी फीमेल्स ऐसी हैं मेरे पास, ज़ाहिर है जो जॉइंट फैमिली में रह रही हैं उस घर में बहुत सारे बच्चे हैं। 5-6 बच्चे उस घर के अंदर हैं और कोई ना कोई हर 1 महीने के टेन्योर से कोई ना कोई बीमार हो रहा है। तो वो बच्चा फिर आपकी बेबी के पास ना आए, अगर आपका बेबी साल से छोटा है, क्योंकि साल से छोटे बच्चे की इम्यूनिटी तो बिल्कुल कमज़ोर होती है। वो बेबी ठीक हो जाएगा जिससे उसको लगा है, ये टाइम लगाएगा ठीक होने में और ऐसी भी पॉसिबिलिटी होती है कि 15 दिन तक ठीक हो जाएगा, 10 दिन के बाद दोबारा उसको फ्लू हो जाएगा। इसके अलावा आपको नेबुलाइज़ कराना है। अब नेबुलाइज़ जो हम करते हैं ना, साँस के ज़रिए जो एक मशीन लगाते हैं, अब उसके अंदर जो सबसे सेफेस्ट ऑप्शन होता है ना, वो होता है नॉर्मल सलाइन, जो सिर्फ़ सोडियम क्लोराइड का एक सॉल्यूशन होता है, ठीक है? नॉर्मल सलाइन आप दे सकते हैं, अदरवाइज़ एटम, क्लैनेल, वेंटोलिन ये सब चीज़ें, ये प्रॉपर जब इन्फेक्शन होता है उस टाइम पे दी जा रही होती हैं। और ये दवाइयाँ अल्लाह ना करे आपके बच्चे को ज़रूरत भी पड़े इसकी, तो आपने अवॉइड करना है, ठीक है? नेबुलाइज़ हर वक़्त करना एक बहुत अच्छा ऑप्शन नहीं है कि आपके बेबी को बार-बार नीड पड़ रही है इसकी। ज़्यादा बेटर जो मैं आपको कहती हूँ, जो रीसेंट स्टडीज़ के अकॉर्डिंग है, वो ये कि आप स्टीम शावर बच्चे को दिया करें। तो उसका प्रॉपर मैंने मेथड, टेक्नीक एंड कॉम्बिनेशन थेरेपी मैंने बताई हुई है कि आपने पहले नॉर्सलाइन ड्रॉप्स देने हैं, रूम में हीटर ऑन करके रखें, वॉशरूम में जाके बच्चे को शावर ऑन करें, गर्म पानी का बच्चे को 10 मिनट के लिए वहाँ लेके खड़ी हो जाइए।
जब वॉशरूम से बाहर लेकर आएँ तो कमरे का टेम्परेचर चेंज नहीं होना चाहिए, बच्चे का फेस कवर्ड हो, एकदम से नाक के अंदर हवा नहीं लगे, खिड़की दरवाज़े बंद हों, बच्चा बेड पर है 10-15 मिनट्स के लिए बच्चे को अपने साथ लगा के रखें। चेस्ट अच्छे तरीके से पैट ड्राई करके वहाँ पे मसाज कर दें ऑयल का। बच्चों को कवर करें, फीट उसके कवर करें। रोज़ाना दिन में 3 मर्तबा ऐसे करें, 3-4 दिन तक ऐसे ही करती रहिए कंसिस्टेंटली। ये चीज़ रिज़ॉल्व हो जाएगी। वो बच्चे जो अभी रिसेंट बॉर्न हुए हैं, 30 डेज़ के हैं, 20 डेज़ के हैं, उन्हें फ्लू के मसले बहुत ज़्यादा हैं और ऐसे बच्चों को ऐसे भी हैं, कंटिन्यूअस 5-6 महीने तक ये चलता ही रहता है उनका। वेदर बहुत बड़ा इसके अंदर रिस्पॉन्सिबल है। मदर्स को ख़्याल करना है, ठीक है? तो अपनी एक छोटी होम रेमेडीज़ अच्छी रहती हैं ऐसे बच्चों के लिए। और अगर 6 मंथ से बड़ा बच्चा है तो आप निशानदा दे सकते हैं, उसे कहवा दे सकते हैं, हनी में पानी डाल के दे सकते हैं, ठीक है? तमाम होम रेमेडीज़ सब कुछ इस पेज पे मौजूद है, आप चैनल जाके चेक करें। रीसेंट अपलोडिंग के अंदर ही आपको मिल जाएँगी। फ्लू के तमाम घरेलू टोटके हैं, फ्लू में क्या करना है, कौन-सी दवा, क्या कॉम्बिनेशन थेरेपी, होम रेमेडी क्या है, सब कुछ बताया हुआ है। एक लास्ट बात, वो देखिए हमारे यहाँ फंगस, फफूंद जो होती है ना, मोल्ड्स, वो दीवारों पे, वॉशरूम्स में ख़ास तौर पे क्योंकि वो गीली जगह रहती है बहुत ज़्यादा, ये घरों में होता है। दूसरा इम्पोर्टेंट, मोस्टली हर घर के अंदर कारपेट होता है। एक तो वो होता है जो पूरे-पूरे फ्लोर्स पे कारपेट लगे हुए होते हैं और कुछ की ड्राइंग रूम्स में खाली एक पोर्शन कारपेट का लगा हुआ होता है। ये 2 चीज़ें जो कि मोस्टली हर घर के अंदर मौजूद है, आपने सफाई का बहुत ख़्याल करना है। वो बच्चा जिसको एलर्जी है इन तमाम चीज़ों से, डस्ट से, वो सबसे ज़्यादा प्रोन होगा फ्लू से। अभी तो आपका बेबी बहुत छोटा है, आपको समझ में ही नहीं आ रहा। हो सकता है पॉसिबिलिटी आपके घर के अंदर एलर्जिक राइनाइटिस हो पहले से ऑलरेडी। सही, तो कारपेट ना रखें घर के अंदर ज़्यादा बेटर है, उसमें डस्ट माइट्स होते हैं, उसकी सफाई का ख़्याल कोई नहीं करता, सालों-सालों कारपेट ऐसे ही हमारी ज़मीनों पे पड़े रहते हैं और अगर आपके हाउसमेड या खुद भी झाड़ू पे लगाएँगे तो वैसी सफाई नहीं होती, अगर आपके यहाँ वैक्यूम क्लीनर है तो उससे भी नहीं सफाई होती, लिहाज़ा कारपेट्स अवॉइड करें घर के अंदर। अगर लाहौर वाले एरियाज़ हो गए, पंजाब में जहाँ बहुत ज़्यादा धुंध पड़ती है और बहुत ज़्यादा डस्ट उड़ना शुरू हो जाती है, एक टाइम पीरियड आता है पॉल्यूशन ट्रैफिक की वजह से, उन डेज़ में भी बच्चे बहुत ज़्यादा बीमार होते हैं। तो आपने अवॉइड करना है इन तमाम चीज़ों को। बच्चों को या तो आपको लग रहा है बहुत फ्रीक्वेंट बीमार होता है, तो बच्चों के मास्क्स आते हैं, आप वो लगा के बाहर लेके जाया करें बेबीज़ को ताकि वो प्रोन ना हो जाएँ उससे। छोटी-छोटी टिप्स हैं, छोटी-छोटी हैबिट्स हैं, इनको अपनाएँ ताकि आपकी ज़िंदगी थोड़ी बहुत आसान हो जाए और आप बच्चों को उनकी सेहत के अलावा भी उनके दूसरे फैक्टर्स पे, उनकी ब्रेन डेवलपमेंट पे काम कर सकें। उम्मीद करती हूँ इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हुई होगी। अगर आपको फिर भी कोई इश्यू है, तो आप मुझसे वन ऑन वन कंसल्टेशन कर सकती हैं थ्रू व्हाट्सएप। अगर आपको आपका बेबी 6 मंथ से छोटा है, तो आप मेरी लाज़मी ये वाली वीडियो जाके चेक करें फ्लू के बारे में और अगर 6 मंथ से बड़ा है अप टू 5 इयर्स, तो आप मेरी ये वाली वीडियो लाज़मी जाके चेक करें।